एक बार एक चतुर चूहा जंगल में रहता था। एक दिन उसे एक भूखे बिल्ली ने पकड़ लिया। चूहा डर गया लेकिन समझदारी से बोला, अभी मुझे छोड़ दो, मैं छोटा हूँ। 2 दिन बाद बड़ा हो जाऊंगा, तब मुझे खाना। बिल्ला मान गया और उसे छोड़ दिया। चूहा तुरंत अपने बिल में भागा और वहां से दूसरी जगह चला गया। 2 दिन बाद जब बिल्ला वापस आया, चूहा गायब था। बिल्ला पछताया, पर अब कुछ नहीं हो सकता था।